जय माँ शेरा वाली, जय माता जी। आप लोग बने रहिए इस ब्लॉग में। राधे राधे, हर हर महादेव। बजवनिए भोला जी, बजवनिए भोला जी, बजवनिए भोला जी, कौन रंग डमरुआ बजवनिए भोला जी, कौन रंग डमरुआ बजवनिए भोला जी। जय माता जी, जय माता जी। हर हर महादेव। आप सभी को वीडियो में वेलकम है। देखिए आप सभी, आज हम आए हैं मंदिर में और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा आप सभी। और हमारा वीडियो आप सभी तक जाता होगा और आप सभी देखते होंगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा जय श्री राम, तभी हमें पता चलेगा कि हाँ आप सभी देख रहे हैं हमारा वीडियो। और आप सभी को कुछ भी प्रॉब्लम हो, जैसे थंबनेल बनाना है भगवान जी का भक्ति और वीडियो जल्दी फेमस नहीं हो रहा, तो आप सभी कमेंट बॉक्स में अपना प्रॉब्लम लिखिएगा, हम सभी चेक करेंगे आपका। और व्लॉग वीडियो देखिए, हमारा बहुत सारा व्लॉग वीडियो है, जैसे भगवान का कोई भजन, श्री हनुमान चालीसा और मंत्र और आरती, ये सब भजन है और सॉन्ग भी है, आप सभी सुनिएगा। और जैसे यूट्यूब का थंबनेल बनाने नहीं आता और भगवान का थंबनेल, तो ये सब वीडियो हमारा चैनल में डाला गया है, आप सभी लाइन से खोजिएगा, वो उसमें मिलेगा और उससे ही आप सभी बना लीजिएगा, देख देकर कैसे मैं बनाया हूँ उसमें। और जाइए और आप सभी देखिए कि कैसे थंबनेल बनाया जाता है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें आप सभी और शेयर ज़रूर करें। और कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले जय श्री राम, हर हर महादेव। आप सभी को ये नहीं पता है कि महादेव जी का बहुत सारा नाम था, जैसे उनका नाम था शंभू और हर नाम था हर, और भूत नाम का भी नाम से बुलाया जाता था इनको। और तब जाके हुआ इनका नाम हर हर महादेव, अब जाके हुआ है। उसके बाद शिव जी के नाम से और भोले जी के नाम से, सबसे पहले उनका नाम भोला जी था, उसके बाद हर नाम रखा गया, उसके बाद भूतनाथ और उसके बाद शिव, और आज उसके बाद ही नाम रखा गया था भूतनाथ। आप सभी बने रहिए हमारे वीडियो में और देखिए क्या क्या हो रहा है। और वीडियो हमारा न्यू आदमी देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारा वीडियो आप सभी तक जाता रहेगा और आप सभी देखते रहेंगे। और शेयर ज़रूर करिएगा हमारा वीडियो को। चार 26 चार नहीं बजे है ना, चार नहीं बजे। पहले पैसे चलाएंगे दुर्गा माता, खा लेना, अभी मत उठाना, अभी नहीं, मत ये करो बात करना। तुम्हारे मम्मी की तरह हाँ अभी घर पे आप सभी बने रहिए हमारे वीडियो में।
और आप सभी हमारे शॉर्ट्स वीडियो देखिएगा, उसमें बहुत सारे शॉर्ट्स वीडियो है, भक्ति गीत है और दुर्गा जी का बहुत बड़ा पूजा भी हो रखा है। और आप सभी देखिए, जाइए और कमेंट बॉक्स में लिखे जय श्री राम।